जरूर पेश है 470 शब्दों की कहानी। रिमझिम बारिश की फुहारें खिड़की से टकरा रही थीं और कमरे में धीमी सी उदासी घुली हुई थी। रेशमा बैठी अपनी पुरानी तस्वीरों को देख रही थी। हर तस्वीर एक कहानी कहती थी, हंसी और आंसुओं के लम्हों की दास्तान। एक तस्वीर पर उसकी नजर ठहर गई कॉलेज के दिनों की, जब वह और शेखर साथ साथ खड़े थे। आंखों में चमक और चेहरे पर बेफिक्री का आलम था। तुम खूबसूरत हो, शेखर ने उस दिन कहा था। उसकी आंखों में प्यार झलकता था। तो जवान हम भी हैं, रेशमा ने शरारत से जवाब दिया था और दोनों खिलखिलाकर हंस पड़े थे। वह दौर कितना हसीन था, रेशमा सोच रही थी। सपने बड़े थे और रास्ते अनजाने। शेखर उसका पहला प्यार, उसकी जिंदगी का पहला रंग। दोनों ने साथ जीने और मरने की कस्में खाई थीं। लेकिन वक्त की रफ्तार के आगे किसकी चली है? शेखर शहर छोड़कर चला गया, बेहतर करियर की तलाश में। दूरियां बढ़ी और धीरे धीरे बातें कम होती गईं। रेशमा यहीं रह गई, अपने परिवार और अपनी जिम्मेदारियों में उलझकर। कभी कभार शेखर का फोन आता, औपचारिक बातें होती और फिर खामोशी छा जाती। आज बरसों बाद रेशमा ने अचानक शेखर को सोशल मीडिया पर देखा। वह पहले से ज्यादा और गंभीर दिख रहा था, लेकिन उसकी आंखों की चमक वैसी ही थी। रेशमा का दिल तेजी से धड़कने लगा। उसने हिम्मत करके उसे मैसेज किया। कुछ देर बाद शेखर का जवाब आया, रेशमा तुम। फिर बातों का सिलसिला शुरू हुआ। पुरानी यादें ताजा हुई, हंसी मजाक हुआ और कहीं न कहीं दबे हुए एहसास फिर से जाग उठे। रेशमा को लगा जैसे वक्त पीछे लौट गया हो। एक शाम शेखर ने वीडियो कॉल किया। रेशमा ने हल्के गुलाबी रंग की साड़ी पहनी थी और उसके चेहरे पर बरसों बाद एक नई चमक थी। तुम आज भी उतनी ही खूबसूरत हो, शेखर ने कहा। उसकी आवाज में वही पुरानी मोहब्बत थी। रेशमा मुस्कुरा दी। और तुम आज भी उतने ही जवान दिखते हो, उसने शरारत से कहा। दोनों हंस पड़े। उस हंसी में बरसों की दूरी और बिछड़ने का दर्द घुल गया था। उन्हें महसूस हुआ कि वक्त चाहे कितना भी बदल जाए, कुछ रिश्ते हमेशा खास रहते हैं। अगले हफ्ते शेखर वापस आ रहा था। रेशमा की धड़कनें बेकाबू थीं। क्या उनकी कहानी फिर से शुरू हो सकती थी? क्या बरसों का फासला मिट पाएगा? उसके मन में हजार सवाल थे, लेकिन एक उम्मीद की किरण भी चमक रही थी। खिड़की के बाहर बारिश अब भी जारी थी, लेकिन कमरे की उदासी कहीं खो गई थी। रेशमा ने अपनी कॉलेज वाली तस्वीर फिर से उठाई और मुस्कुराई। तुम खूबसूरत हो और जवान हम आज भी हैं।